मीरा जी आपका फ़ोन बज रहा है, कृपया करके अपनी फ़ोन उठाइए और बात कीजिए। हेलो मीरा जी, आपके चाहने वाले आपको दिल से याद किए हैं। किसी को आपसे पर्सनल बात करना है, इसलिए आपको कॉल कर रहे हैं। सो कृपया करके उनका फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। हेलो मीरा जी, प्लीज़ पिकअप द कॉल। मीरा मैडम आपका फ़ोन बज रहा है, कृपया करके अपनी फ़ोन उठाइए और बात कीजिए, वरना फ़ोन कट जाएगा और कोई आपसे नाराज़ हो जाएगा। सो प्लीज़ पिकअप द कॉल।